हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल गुलजार। तो गाइस, आप लोग कैसे हो? तो मैंने एक वीडियो बनाया था पहले, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो एक भाई ने मेरे को इस वीडियो में कमेंट किया है। तो भाई, जब भी टाइप करता हो तो वहाँ पर टाइप साउंड नहीं आता है। तो जब भी आप किसी को मैसेज करते हो या कुछ भी करते हो तो साउंड नहीं आता है। तो मैं जो दिखाऊंगा तो पूरी वीडियो देख लेना। अगर कोई नया यूज़र हो तो प्लीज़ फ्रेंड मेरा इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन भी दबा दो, क्योंकि जो मैंने न्यू वीडियो पोस्ट करूँगा आपका पास सबका पहले ही चल जाए, इसीलिए। तो गाइस, पहले आपको करना क्या है, पहले आपको सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाने का था, यहाँ पर आपको एक एडिशनल पर जाना है, ठीक है। आपको कोई भी हो, यह तो ओप्पो A1 सेट की यह वीडियो है। तो और भाई, किसी को कुछ मोबाइल के चाहिए तो ठीक है। तो पहले आपको एडिशनल सेटिंग पर जाना है। एडिशनल सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हो कीबोर्ड एंड इनपुट, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पर मैनेज कीबोर्ड। तो ठीक है, वहाँ पर आपको इस ऑप्शन को ऑफ है तो इसको ऑन कर दीजिए। तो ठीक है, तो डाउन सेव भी कर देना। तो आपको यहाँ से निकलना है और ऊपर जाना है, ठीक है। यहाँ पर सर्च सर्च पर जाना है। जाने के बाद इस तरीके से आपको एक कीबोर्ड आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो थ्री डॉट है, थ्री डॉट यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे सेटिंग ऑप्शन आ गया, तो सेटिंग पर क्लिक करना है। जब भी सेटिंग पर क्लिक करोगे तो इस तरह आपको आ जाएगा। तो पहले आपको करना क्या है, वहाँ पर यह लैंग्वेज तो पहले ही है, तो दूसरे ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से और एक पेज खुल के आ जाएगा। आपको करना है सिंपली, आपको यहाँ पर यह जो साउंड ऑन के प्रेस, तो आपको उसको इनेबल कर देना है, ठीक है। मेरा तो पहले से ही इनेबल था, मैंने इसको ऑफ किया था, तो मैंने फिर से इनेबल कर रहा हूँ, तो ठीक है। और आपको करना क्या है, वॉल्यूम ऑन करना है। वॉल्यूम में जाके आपको ऐसा ही रहेगा, देख सकते हो ऐसे ही 0। तो आपको करना है फुल कर देना। फुल करने के बाद शायद आप सुन सकते हो, मैंने फिर से टाइप करूँगा, यस देखो भाई, ठीक है। तो आपको तो पता ही चल रहा है हुआ क्या नहीं। तो मैंने आपको दिखाता हूँ, तो वो ऑप्शन जब भी ऑफ होगा तो सो गाइज, आपका तो प्रॉब्लम शायद सॉल्व हो गया। अगर कोई और प्रॉब्लम हो तो मेरा इस वीडियो पे कमेंट कर दीजिए, तो मैं आपको फिर से बता दूंगा और एक वीडियो बना के।